गाइस, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ ये फ्रिज में क्या होता है, इसका क्या यूज़ है और इसकी डेट भी मैं बताने वाला हूँ कि इसे मैंने कहाँ से ख़रीदा है और कैसे। तो और इसकी मैं आपको कंपनी भी बता दूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इसे कैसे पकड़ना है आपको। सबसे पहले आपको अपना एक फिंगर यहाँ पर पकड़ लगाना होता है और एक फिंगर यहाँ पर। तो आपने इस फिंगर को पकड़ लिया तो आप इसके एक सेक्शन को पकड़िए और घुमा दीजिए। आप इसे हिलाते रहिए। ये देखिए, तो मैंने इसे ख़रीदा है अमेज़ॉन पर। इसके कंपनी का नाम है के, मतलब इसका पूरा नाम है क्रबी मार्ट के शॉप का, इसके रिलेटेड। तो सबसे पहले मैं अब आपको इसके कुछ ट्रिक्स बताऊंगा। उससे पहले मैं बता देता हूँ एक वार्निंग कि आप इसे 3-4 साल 1 से लेकर 2 साल के बच्चों को ना दें। 2 साल से लेकर 5 साल के बच्चे लोग को इसे ना दें अगर, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसमें इसे घुमाने से कुछ आवाज़ अब मैं आपको इसके कुछ एक यूजेस बताऊंगा। तो आप इससे, मैं कहीं पर जाता हूँ तो इसे लेकर जाता हूँ, घुमाते रहता हूँ और अपना टाइम पास करता हूँ। तो ये इसका यूज़ है, अपने आप घुमाइए और टाइम पास करिए। ये बहुत ज़ोर घूमते, पहले आस्ते उसके बाद बहुत स्पीड। ये देखिए, आप इसकी आवाज़ भी सुन सकते हैं। ये बहुत ही स्मूथ है। ये देखिए, ज़्यादा वो, ये देखिए ज़्यादा वॉपल भी नहीं होता है, मतलब ये अच्छी कंपनी का है। तो आप देख लीजिएगा कि आपके फ्रिज में यहाँ पर ये तीनों साइड्स में कहीं पर लाइन ना हो। मेरे फ्रिज स्पिनर में तो नहीं है। अगर आपको फ्रिज स्पिनर है तो मतलब वो बेकार है, वो अच्छा नहीं है, वो पूरा कंप्लीटेड नहीं है। हाँ, तो आप उसे वापस कर दीजिएगा, वो वापस फिर नहीं लेंगे अमेज़ॉन। तो मैं अभी आपको इस वीडियो में और ट्रिक बताने वाला हूँ। तो आप इसका ट्रिक को देखिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा इस वीडियो को। मैं अभी आपको ट्रिक बताऊंगा, अगर वो आपको अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना मत भूलिएगा। देखिए, मैं भी आपको अभी 5 ट्रिक्स बताने वाला हूँ सीरियस बनने के। तो इसका सबसे पहला ट्रिक है ये वाला। आप तो ये ट्रिक को जानते हैं। पहले मैं उससे पहले मैं कुछ बताना भूल गया हूँ कि आप इसे मेट्रो, ट्रेन में कहीं पर जाता हूँ उसको लेकर जाता हूँ, घुमाता हूँ और टाइम पास करता हूँ। तो ये इसका पहला ट्रिक है। इसका दूसरा ट्रिक है यहाँ पर, ये देखिए। इसका तीसरा ट्रिक यहाँ पर। इसका चौथा ट्रिक है जोर से घुमाना और यहाँ पर मुझसे ये अच्छे से बैलेंस हो रहा थोड़ा, लेकिन कभी कभी हो जाता है। तो अब मैं आपको इसका आखिरी ट्रिक बताऊंगा, जंप ट्रिक से। आपको इसमें जोर से ये घुमाना होता है। जब ये थोड़ा सा धीरे हो जाए तो इससे आपको छोड़ देना है। ये देखिए, जोर से घुमाइए, ये देखिए, जोर से बिल्कुल घुमाइए और ये हाथ में आ जाएगा। ये देखिए, तो यही सब अब मैं आपको बता दी है। मैंने ये फ्रिज में क्या होता है, इसके जूस और उसके अब मैं आपको बताऊंगा कि इससे मैंने कितनी खरीदा है। मैंने इसे खरीदा 175 में। तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे शेयर करिए।